अगर आप भी खाते पीते समय अपने यार दोस्तों के साथ मजाक करते हैं तो ये आपको भारी पड़ सकता है। जानिए कैसे। अगर आप खाना खाते समय छींकते हैं तो कभी कभी खाना आपकी नाक से बाहर आ सकता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके मुंह, नाक, गले और सभी के रास्ते आपस में जुड़े हुए हैं। आमतौर पर आपका नरम तालू नाक के मार्ग को बंद कर देता है जिससे भोजन अन्न प्रणाली में चला जाता है, लेकिन एक छींक के कारण नाक और मुंह के माध्यम से हवा की जोरदार निकासी होती है और अगर निगलते समय ऐसा होता है तो दबाव भोजन को नासिका मार्ग में और सीधे नाक से बाहर धकेल सकता है। तो दोस्तों आगे से ध्यान रखना, खाते पीते समय मजाक नहीं करना है।